मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में 10 से अधिक बच्चों की मौत हो चुकी है और बच्चों की मौत की वजह है जहरीला कफ सिरप जिसका नाम है कोल्ड रिफ, जिसकी बिक्री पर मध्य प्रदेश सरकार रोक लगा चुकी है। लेकिन अब आपको बता दें कि मध्य प्रदेश की मोहन सरकार ने एक और बड़ा एक्शन लिया है। इस कफ सिरप को बनाने वाली कंपनी और वो डॉक्टर जिसने इन बच्चों को कोल्ड रिफ कफ सिरप प्रिस्क्राइब किया था, उसके खिलाफ अब एफआईआर भी दर्ज हुई है। डॉक्टर को गिरफ्तार कर लिया गया है और साथ ही आपको बता दें कि उसको निलंबित भी कर दिया गया है। क्या कुछ इस एक्शन में अब तक हुआ है, आपको हम विस्तार से बताएंगे। नमस्ते, मेरा नाम है शोएब खान और आप ये समाचार देख रहे हैं अपना भारत @ पर। पूरे मध्य प्रदेश में उस वक्त हड़कंप मच गया जब छिंदवाड़ा में एक के बाद एक करके बच्चों की मौत होने लगी। नवजात बच्चों की मौत से जहां एक तरफ सनसनी फैल गई, वहीं शुरुआत से ही इस ओर लगातार सवाल उठ रहे थे कि आखिर बच्चों की मौत का रीज़न क्या है, उसकी वजह क्या है। बच्चों की मौत की वजह किडनी का फेल होना बताया गया, लेकिन जब इस पूरे मामले की जांच पड़ताल की गई तो निकल कर आया एक कफ सिरप जिसका नाम है कोल्ड रिफ। आपको बता दें कि इस कफ सिरप में ऐसे तत्व पाए गए हैं जो तय मानकों से कई ज़्यादा हैं। कुल मिलाकर कफ सिरप कोई दवाई नहीं बल्कि बच्चों के लिए जहर था। वहीं आपको बता दें कि मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिला में कोल्ड रिफ कफ सिरप से जुड़ी बच्चों की मौत के बाद प्रशासन ने बड़ा एक्शन लिया है और बड़ी कार्रवाई की है। शनिवार देर रात डॉक्टर प्रवीण सोनी को गिरफ्तार कर लिया गया है। आपको बता दें कि प्रवीण सोनी वही डॉक्टर हैं जिन्होंने अधिकांश मृतक बच्चों को यह सिरप दवाई के तौर पर लिखा था। इससे पहले आपको बता दें, परासिया थाने में डॉक्टर सोनी और कोल्ड रिफ सिरप बनाने वाली एरसोरेशन फार्मास्यूटिकल के संचालकों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई थी। केस ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट की धारा 27A, BANS की धारा 105 और 276 के तहत दर्ज किया। आपको बता दें कि BMO अंकित सेहलाम की शिकायत पर यह कार्रवाई हुई है। जो सैंपल्स लैब में भेजे गए थे उसमें यह पाया गया है कि कोल्ड रिफ कफ सिरप में डाई एथिलीन ग्लाइकोल की मात्रा 48.6% थी, जो कि स्वास्थ्य के लिए गंभीर खतरा पैदा करती है। कुल मिलाकर इस पूरे मामले में मध्य प्रदेश की मोहन सरकार लगातार एक्शन ले रही है। हालांकि आपको बता दें कि शुरुआत में कफ सिरप के जहरीले होने या उसकी वजह से बच्चों की मौत की बात से प्रशासन की तरफ से इनकार किया गया था, लेकिन जब लेबोरेटरी में इसके बारे में जाँच की गई, इसके सैंपल्स को जाँच के लिए भेजा गया, तब यह निकलकर सामने आया कि इस कफ सिरप में जहरीले पदार्थों का इस्तेमाल किया गया है, जिसकी वजह से 10 से भी अधिक बच्चों की मौत हो चुकी है। फिलहाल आपको बता दें कि डॉक्टर प्रवीण सोनी को न सिर्फ हिरासत में लिया गया है बल्कि उनको निलंबित भी कर दिया गया है। इस पूरे मामले में मध्य प्रदेश की मोहन सरकार ने साफ तौर पर कहा है कि जो भी दोषी होगा उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। इसके अलावा वो दवाई कंपनी जो इस कफ सिरप को मैन्युफैक्चरिंग करती है उसके खिलाफ भी एफआईआर दर्ज की गई है। साथ ही पूरे प्रदेश से कोल्ड रिफ कफ सिरप को फिलहाल मध्य प्रदेश सरकार ने बैन कर दिया है। मामले में जो भी अपडेट होगा हम आप तक लेकर आएंगे। अगली खबर की तरफ रुख करते हैं। 24 साल के युवक के साथ पहले मारपीट की गई और फिर निर्वस्त्र कर उसे गांव में घुमाया गया। यह तस्वीरें मऊगंज के हनुमाना थाने क्षेत्र से सामने आई हैं। आरोपी ने न केवल युवक को बंधक बनाकर पीटा बल्कि उसको नग्न कर घुमाया और वीडियो वायरल कर दिया। बताया जा रहा है कि ये घटना 1.5 महीने पुरानी है, लेकिन वीडियो सामने आने के बाद अब पुलिस हरकत में आई है। पीड़ित युवक ने शनिवार को हनुमान थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई है। पीड़ित के अनुसार यह घटना 26 अगस्त को सुबह 9 बजे से 10 बजे के बीच की बताई गई। लालमणि, सोहनलाल, सुनील और अनिल ने शराब पीने के लिए 1200 रुपये मांगे थे। इसे न देने पर पीड़ित के साथ मारपीट की गई और इसका वीडियो भी बनाया गया। आरोपियों ने धमकी दी कि पुलिस में शिकायत की तो उसे जान से मार देंगे। पीड़ित युवक ने बताया कि शुक्रवार को वीडियो वायरल होने के बाद घर वालों ने इसकी जानकारी उसे दी थी। इसके बाद शनिवार को वह थाने पहुंचा और शिकायत दर्ज कराई। ग्राम कोन थाना अनमना क्षेत्र की ये घटना है, जो कि 1.5 माह पूर्व की है, जिसमें शिकायतकर्ता द्वारा यह आरोप लगाया गया है कि आरोपी लालमणि कुशवाहा, सोहनलाल कुशवाहा, अनिल कुशवाहा और सुनील कुशवाहा, इन लोगों का जो शिकायतकर्ता के साथ पैसे को लेकर कुछ विवाद हुआ और उसके बाद आरोपियों द्वारा शिकायतकर्ता के साथ मारपीट की गई और उसको निर्वस्त्र किया गया। इस घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस द्वारा इसमें एफआईआर दर्ज की गई और विवेचना के दौरान ये चारों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया। फिलहाल पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है, लेकिन इस घटना ने कई गंभीर सवाल खड़े कर दिए हैं। आखिर कब तक दबंगई और गुंडागर्दी का शिकार आम लोग होते रहेंगे? कब तक लोग भय के साए में जीने को मजबूर रहेंगे? ऐसे मामलों में सिर्फ कार्रवाई ही नहीं, समाज को भी जागरूक होकर ऐसी घटनाओं के खिलाफ आवाज़ उठानी होगी, क्योंकि जब तक समाज चुपचाप रहेगा
तक ऐसे हैवान इंसानियत को यूं ही शर्मसार करते रहेंगे।